हेलो गाइस, कैसे हो? तो गाइस इस वीडियो में ना मैं आपको बताऊंगा, अगर आपके पास ओप्पो का मोबाइल है और अगर आपके ओप्पो के मोबाइल में किसी भी तरह की साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है, तो अगर आप जानना चाहते हैं कि हम इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करें, तो आप बिल्कुल सही वीडियो पे आए हुए हैं। इस वीडियो में ना मैं आपको बताऊँगा किस तरह से आप ओप्पो मोबाइल की साउंड प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए ना मैं आपको कुछ सेटिंग्स बताऊँगा जिन्हें आपको कर लेना होगा अपने मोबाइल में, जिसके बाद आपकी जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगी। बस आपको इस वीडियो को एंड तक देखना होगा। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स में चले जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको नीचे जाना है। नीचे आपको एक सेटिंग्स देखने को मिलेगी, साउंड एंड वाइब्रेशन। तो आपको इस पर टैप करना है। जिससे आप इस पर टैप करेंगे तो यहाँ पे आपको फर्स्ट नंबर पे कुछ वाइब्रेशन से रिलेटेड सेटिंग्स देखने को मिलती हैं। वाइब्रेशन ऑन रिंग, तो अगर आप चाहते हैं रिंग हो तो वाइब्रेशन हो तो आप इसे ऑन करके रख सकते हैं। तो और यहाँ पे साइलेंट पे अगर आप वाइब्रेशन को ऑन करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। तो ये तो कुछ बेसिक सेटिंग थी। तो यहाँ पे हम नीचे देखते हैं। तो अगर आपकी ये जो सेटिंग्स हैं वो अगर आपकी बंद है, यहाँ पे मीडिया, रिंगटोन, नोटिफिकेशन, अलार्म, ये अगर आपकी बंद है तो आपको इन्हें ऑन कर देना है। तो अभी हम देख सकते हैं यहाँ पे अभी जो है मैं आपको, अगर हम रिंग पे क्लिक, तो अभी मैं यहाँ पे आपको फुल करके नहीं दिखा सकता हूँ क्योंकि कॉपीराइट आ सकता है, क्योंकि मेरी वीडियो पे रिंगटोन की वजह से एक वीडियो पे कॉपीराइट आ चुका था। तो अगर आपके ये चारों ऑफ है तो आपको इन्हें ऑन कर देना है। तो मतलब मेरे कहने का मतलब है इन्हें आपको फुल कर देना है। उसके बाद आपको नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलता है, डू नॉट डिस्टर्ब। तो अगर आपका ये ऑप्शन ऑन है तो आपको इसे ऑफ़ करना है। तो ये होता क्या है कि जैसे कि यहाँ पे अगर हम इसे ऑफ़ करेंगे तो इसके अगर हम सेटिंग के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे कुछ ऐसी सेटिंग्स हैं। तो अगर आप इसे ऑन कर दे, डू नॉट डिस्टर्ब को जब आप ऑन कर देते हैं तो आपके नोटिफिकेशन, मैसेजेस और जो कॉल्स होती हैं वो आपकी नहीं आएंगी। तो मतलब इससे आपको कुछ भी नोटिफिकेशन देखने को नहीं मिलेगी। यहाँ पे रिंग और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इससे रिलेटेड सेटिंग्स हैं। तो अगर आपका यहाँ पे मेरे कहने का सीधा सीधा मतलब है, अगर आपका डू नॉट डिस्टर्ब ऑन है तो आपको इसे ऑफ़ करके रखना है। तो ये तब रखा जाता है जब आप को यहाँ पे कोई डिस्टर्ब कर रहा हो, बार बार कोई नोटिफिकेशन भेज रहा हो, कॉल कर रहा हो, तो आप इसे ऑन करके रख सकते हैं। तो आपको इसे ऑफ़ कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है, रिंगटोन। तो ये तो बेसिक है, इससे आप रिंगटोन सेट कर सकते हैं। तो ये तो आपकी रिंगटोन जो है सेट ही होगी, वो तो आपको पता ही होगा। उसके बाद नीचे एक आपको सेटिंग देखने को मिलती है, नोटिफिकेशन साउंड। तो आपको इस पर टैप करना है। इस पर टैप करने के बाद यहाँ से आप नोटिफिकेशन का साउंड सेट कर सकते हैं। अगर आपका यहाँ पे नन है तो अगर कोई नोटिफिकेशन करता है और नोटिफिकेशन नहीं आती है तो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे एक और ऑप्शन देखने को मिलता है, मोर साउंड हैप्टिक्स। तो देख सकते हैं यहाँ पे इस पर आपको टैप करना है। इसके बाद यहाँ पे आप कि अगर ये जो साउंड सेटिंग है ऑफ़ है तो आपको इन्हें ऑन कर देना। तो अगर आप डायल पैड पे जब आप कोई नंबर डायल करते हैं तो उसका साउंड आप यहाँ पे कर सकते हैं, लॉक का साउंड, स्क्रीनशॉट का साउंड, डिलीट का साउंड, टच का साउंड, आप जो भी करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। यहाँ पे आप जिसका भी साउंड ऑन करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। तो अगर आपकी ये ऑफ़ है तो आपको इन्हें ऑन कर देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद देखना है कि आपका जो स्पीकर है वो वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। अगर आपका जो स्पीकर है इस ये करने के बाद मैंने आपको जो भी सेटिंग्स बताई हैं, ये करने के बाद 50% मैं कह सकता हूँ कि आपकी जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो गई होगी। पर ज़रूरी नहीं है कि ये सेटिंग करने के बाद आपकी जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो ही जाए, क्योंकि बहुत सारी प्रॉब्लम होती है जिनकी वजह से इन ट्रिक से आपकी जो प्रॉब्लम है वो फिक्स नहीं होगी। तो इसके लिए आपको सबसे नेक्स्ट स्टेप आपको क्या करना है, आपको जाना है मोबाइल की सेटिंग में, नीचे सॉफ्टवेयर अपडेट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपने मोबाइल का जो सॉफ्टवेयर है उसे अपडेट कर लेना है। तो मेरे मोबाइल का जो सॉफ्टवेयर पहले से ही अपडेट है तो आपको यहाँ पे अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद आपको क्या करना है, तो मेरा अपडेट है मुझे पता है तो यहाँ से आप अपडेट कर सकते हैं, इतना आपको पता होगा। उसके बाद आपको जाना है एडिशनल सेटिंग्स में। एडिशनल सेटिंग्स में जाने के बाद बैकअप रीसेट पे क्लिक करना है। बैकअप रीसेट पे क्लिक करने के बाद आपको इरेज ऑल डेटा पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको क्या करना है, रीसेट सिस्टम सेटिंग ओनली पे क्लिक करना है और आपको इसे रीसेट कर देना है। ये कर देना है। ये करने के बाद आपको देखना है कि आपकी जो साउंड प्रॉब्लम फिक्स हुई या नहीं हुई है। अगर इसके बाद भी नहीं होती है तो आपको टेंशन लेने की कोई बात नहीं। मैं आपको और भी सेटिंग्स बताऊंगा यहाँ पे। ऐसा नहीं कि मतलब मैं आपको आधी सेटिंग्स बताऊंगा और छोड़ के चला जाऊंगा, ऐसा नहीं है। तो आपको ये कर लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है,
तो ये करने के बाद आपको क्या करना है, तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, अगर आपने साउंड से रिलेटेड या किसी भी ऐसे थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को इंस्टॉल किया है तो आप उन्हें डिलीट कर दें। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको जाना है, आपको थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर देना है, मतलब यू इंस्टॉल कर देना है, मतलब अगर आपने कोई साउंड रिलेटेड या कोई ऐसा एप्लीकेशन इंस्टॉल करके रखा है तो ये सेटिंग करने के बाद आपको एक बार चेक कर लेना है कि कहीं आपका जो मोबाइल है किसी ब्लूटूथ नेटवर्क से कनेक्टेड तो नहीं है, कहीं किसी के मतलब ब्लूटूथ स्पीकर से कनेक्ट हो या आपके पास एयरपोर्ट्स हों उससे कनेक्टेड तो नहीं है। तो आपको देख लेना है कहीं कनेक्टेड तो नहीं है, तो ये चेक कर लेना होगा। अगर वो कनेक्टेड होंगे तो आपकी जो साउंड है दूसरी जगह जा सकती है, एयरपोर्ट्स में या ब्लूटूथ स्पीकर में, तो ये आपको चेक कर लेना है। और ये जो मैंने आपको सेटिंग्स बताई वो सारी की सारी आपने कर ली हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको अपने मोबाइल को रीस्टार्ट कर देना है। आपको अपनी मोबाइल की पावर बटन को प्रेस करके रखना है। प्रेस करने के बाद आपको कुछ देर तक प्रेस करके रखना है। प्रेस करने के बाद आपको अपने मोबाइल को रीस्टार्ट कर देना है। तो रीस्टार्ट करने में यहाँ पे 30 से 40 सेकंड्स लग जाएंगे, तो यहाँ पे हम वीडियो को थोड़ा स्किप कर देंगे, ये मोबाइल जो है ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा। तो मेरा फ़ोन रीस्टार्ट करने के बाद ऑन हो चुका है। इसके बाद आपको देखना है कि आपकी जो प्रॉब्लम फिक्स हुई है या नहीं हुई है। अगर आपकी जो प्रॉब्लम है इस ट्रिक के बाद भी अगर फिक्स नहीं होती है तो लास्ट में आपको तरीका बता रहा हूँ। आपको जहाँ चले जाना अपने मोबाइल की सेटिंग्स में जाने के बाद आपको एडिशनल सेटिंग्स में जाना है। एडिशनल में बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक करना है। इसके बाद इरेज ऑल डेटा पे क्लिक करना है और इरेज ऑल डेटा पे क्लिक कर देना है और इरेज कर देना है। मेरे कहने का मतलब है आपको अपने मोबाइल को रीसेट कर देना है। रीसेट जब भी आप अपने मोबाइल को रीसेट करेंगे तो आपके मोबाइल का ऐप्स, फोटो, वीडियोस, जो भी फाइल्स हैं XYZ सारा का सारा डेटा डिलीट हो जाएगा। फ़ोटोज़, वीडियोस, फाइल्स, इंस्टॉल किए हुए ऐप्स डिलीट हो जाएंगे। तो उनका आप बैकअप बना लें। उसके बाद आप अपने मोबाइल को रीसेट करें, अपने मोबाइल को रीसेट कर दें। तो इसके बाद आपकी जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगी। अगर इसके बाद भी अगर प्रॉब्लम फिक्स नहीं होती, मैंने जितनी भी ट्रिप्स थी मैंने इस वीडियो में कवर कर ली है, अगर इसके बाद भी अगर प्रॉब्लम फिक्स नहीं होती तो इसका मतलब है आपका स्पीकर ही ख़राब है। तो इसके लिए आप सर्विस सेंटर पे जा सकते हैं, वहाँ पे आप अपने स्पीकर को डलवा सकते हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार है तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।